ये देखिए दोस्तों, इन दोनों तोता में रेस होती है कि कौन पहले रिंजर को बॉक्स में डालेगा। दोनों तोता अपने मालिक की बातें मानते हैं और रिंजर को बहुत तेज उठाकर हो रहा डालने है। चालू करते हैं। तोता बहुत तेजी से डाल रहा है, दूसरा तोता थोड़ा धीमा चल रहा है। ये देखिए, एक तोते ने अरे 2 कहना राउंड क्या चाहते कंप्लीट हो? कर लिए हैं और यह क्या तोता दूसरे तोते के बॉक्स से रिंजर को उठाकर अपने बॉक्स में डाल देता है। अब क्या कहें इसको, देखो ये तो सरासर चीटिंग या यही चालाकी नहीं, से अभी काम और कर सुनिए। रहा है और दूसरा तोता अपनी रिंजर को लता है, लेकिन पहले तोता फिर से उसकी सारी रिंज को ऐसा अपने मम्मी बॉक्स में दुआ डाल मम्मी देता का है, फिर जाकर दोबारा से सिद्धांत पूरा जाता रिंज को अपने बॉक्स में डाल देता है और तोता बिना रह खत्म। जाता है। अब आप लोगों बताएं, ये तोता ने चीटिंग किया बाय बाय, है या फिर टाटा, चालाकी से गुड काम बाय, किया है। गया।